हेलो गाइस, आपका स्वागत है। ये अपने पास महिंद्रा मैक्स 1.3 जो बॉडी के लिए आई थी जावरा वाली, उसका अपनों ने स्ट्रक्चर कंप्लीट कर दिया है। और जो देवास की 3 आई थी उसका भी 50% काम कर चुके हैं अपन। और कुछ फाइनल लुक इस तरह से निकल जा रही है। और काम बाकी गाड़ी में। और टाइम हो चुका है 12:38।